हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। आज बच्चों के लिए मैं बना रही हूँ आज वेज हाका नूडल्स चाउमीन। तो ये पानी बॉईल हो चुका है मेरा, और इसके बाद मैं इस पानी में डाल दूँगी बंद करके फ्लेम ये वाला हाका नूडल्स। अब हाका नूडल्स डालने के बाद में इसमें मैं डालूँगी पीस और कॉर्न, और इसके बाद में मैं 5 मिनट के लिए वेट करूँगी और इसको ढक के रखूँगी। ये ऑरिगेनो, टमाटो केचप एंड मेयोनीज़। मेयोनीज़ से मैंने थोड़ा सा मिलाया है ये क्या मिलाया है, ये है ऑरिगेनो, सॉरी ये है काली मिर्च, ये है धनिया का पाउडर, और इसको मैं एक जगह पर मिक्स करूँगी। मिक्स करने के बाद वो ऐसा दिखेगा। मेरे पास नहीं था अदरक लहसुन, तो मैंने पेस्ट डाल दिया। उसके बाद में मैंने प्याज और कैरेट को कर लिया है थोड़ा सा सौटे, उनके बदबू को मैंने मार दिया है, और फिर से मैंने मिलाया ढेर सारा चाउमीन और ऑरिगेनो। उसके बाद फिर मैंने मिक्स किया। उसके बाद मेरे बच्चों को मैंने सर्व किया। कैसा बना बच्चा? ना लारे टेस्टी। अभी आपने खाया नहीं है, सोफिया बताओ कैसी बनी है? टेस्टी बनी है? तो जो अपना अपना फिनिश करेगा उसको मैं तरफ से गिफ्ट। यस, देखते हो किसका फर्स्ट फिनिश होता है और कौन जीतेगा। तो ये थे मेरे बच्चों के लिए एक छोटा सा गिफ्ट आज के दिन में। ठीक है, बच्चों ने बहुत मज़े से खाया है। मैं तो नहीं खा सकती अनफॉर्चुनेटली, बट जब मैं आइडल वेट में आ जाऊँगी इंशाल्लाह मैं भी खाऊंगी। मेरे बच्चों तुम लोग खा के खुश हो जाओ। मुझे जो खाना था मैं खा चुकी हूँ। ठीक बनाया है? चलो जल्दी जल्दी फिनिश करो।